इधर आइए, ये खाद आप लोग अपने पौधे में क्यों नहीं दे रहे हैं? तो हमें बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिला है, इसलिए हम चाहते हैं आप लोग भी इसका इस्तेमाल करें। पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें। तो ये एक लिक्विड फर्टिलाइजर है। तो इसको बनाने के लिए हमने लिया एक बकेट और उसमें लगभग 10 लीटर पानी डाल दिया। उसके बाद हमें चाहिए उपले। उपले, कंडे या फिर गोईठा भी बोलते हैं इसको, इंग्लिश में काऊ डंग केक। वो खाने वाला केक नहीं, दूसरा केक है ये। तो 10 लीटर पानी में 3 से 5 उपले डाल सकते हैं। अगर उपले छोटे साइज का है तब तो ऐसे डाल दीजिए। हमने जो उपले लिया है ना वो काफी बड़े साइज का है, तो इसको हमने तोड़ लिया पहले और उसके बाद पानी में डाला। जब हम उपले को पानी में डाल दिए तो उपले क्या होता है ना, हल्का होता है तो पानी में ऊपर तैरने लगता है।